अरे राजू और कितने दिन स्कूटी लेकर घूमेगा। ये देख मेरा नया कार। अब तू देख मैं क्या करता हूँ। दोस्तों मेरे पास तो बाइक पहले से ही है, लेकिन वो बदमाश रामू नहीं जानता। अब मेरे बाइक के लिए एक बढ़िया सा हेलमेट बनाना होगा। लेकिन दोस्तों मेरे मम्मी ने एक दिन बोला था, अगर तू इसी तरह सब अमीर आदमियों को सबक सिखाया तो फिर सब लोग तेरे वीडियो पर लाइक सब्सक्राइब करेगा। लेकिन दोस्तों आप लोग तो मेरे वीडियो पर लाइक सब्सक्राइब ही नहीं करते। प्लीज दोस्तों इस वीडियो पर एक लाइक सब्सक्राइब कर दो। अरे वाह दोस्तों ये देखो मेरा बाइक का हेलमेट बिल्कुल तैयार हो गया है।